Hello students, myself Ayushi Tank. I welcome you on Envira Online School. Today we will start our next part for chapter 6. In our previous part we read our chapter about a mouse, about a little mouse. Little mouse name Raina. राइना क्या थी? एक लिटिल छोटी सी एक माउस थी जो किससे डर गई थी? हिकअप से. उसको हिकअप स्टार्ट हो गए थे तो उस वजह से वो डर गई थी. उसको उसके फ्रेंड्स ने बहुत सारे सजेशंस दिए बट उससे भी उसके जो हिकअप्स थे वो स्टॉप नहीं हुए. देन उसके भाई, उसके जो ब्रदर था, लिटिल ब्रदर कौन था? हैरी. उसने क्या किया था? उसको शॉक किया जिस वजह से जो उसके हिकअप्स थे वो उससे दूर चले गए. सो अब हम करेंगे इसमें उस चैप्टर के लिए एक्टिविटीज. सो फर्स्ट इज आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. इन दिस क्वेश्चन वी हैव सम क्वेश्चंस, सो वी हैव आंसर दैट. सो आंसर क्वेश्चन नंबर 1. What did Raina not like about Harry? What means क्या? Raina not like, राइना को पसंद नहीं था. क्या पसंद नहीं था? About Harry, हैरी के बारे में उसे क्या पसंद नहीं था? कि वो आके उसको बार बार स्नीक करता था, उसको बार बार चौंका देता था, डरा देता था. वो उसको पसंद नहीं था. तो आंसर कैसे लिखेंगे इसका हम? राइना डिड नॉट लाइक, राइना को पसंद नहीं था. दैट की द वे हैरी स्नीकिंग अपॉन हर, जैसे कि जो हैरी था उसके ऊपर स्नीकिंग करता था वो उसे पसंद नहीं था. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2. व्हाई वॉज राइना अपसेट? राइना अपसेट क्यों हो गई थी? क्योंकि उसके हाथ से जो उसके ब्रदर ने उसको शॉक किया, उसकी वजह से उसका जो जूस था वो स्लिप हो गया था, गिर गया था और उसको हिकअप्स स्टार्ट हो गए थे. सो इसका आंसर हम कैसे देंगे? राइना वॉज अपसेट, राइना अपसेट हो गई थी. बिकॉज मीन्स क्योंकि शी हैड स्पिल्ड हर जूस, उसका जो जूस था वो बिखर गया था या फैल गया था ऑल ओवर द टेबल, पूरी टेबल के ऊपर उसका जो जूस था वो बिखर गया था. एंड और इट हैड गिवन हर हिकअप्स, इसकी वजह से उसको क्या स्टार्ट हो गए थे? हिकअप्स स्टार्ट हो गए थे. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3. What did Skun suggest to get rid of the hiccups? What means क्या? Skun suggest, Skun ने क्या सजेस्ट किया था? Get rid, rid means छुटकारा पाना, of the hiccups, hiccups से छुटकारा पाने के लिए Skun ने क्या सजेस्ट किया था? The Skun suggested, Skun ने सजेस्ट किया that कि if you stand on your head, अगर तुम अपने हेड पे यानी अपने सिर के बल खड़ी हो जाती हो, the hiccups will fall out, जो हिकअप्स है वो बाहर आ जाएंगे. क्वेश्चन नंबर 4. What did the frog ask her to try? Frog means मेंढक. मेंढक ने उसको क्या ट्राई करने के लिए कहा था? आंसर द फ्रॉग आस्क हर टू ट्राई होपिंग ऑन 1 foot. उससे क्या कहा था? आप अपने जो 1 foot के ऊपर क्या करो? हॉपिंग मतलब उछलो. वेल पैटिंग योर टमी, और उसके साथ साथ आप क्या करो? अपनी जो टमी है उसके ऊपर अपना हाथ घुमाओ. क्वेश्चन नंबर 5. हु कर्ड हर हॉरिबल हिकअप्स? हु मीन्स कौन? कर्ड, कर्ड मीन्स ठीक किया. हर उसके हॉरिबल हिकअप्स को किसने ठीक किया था? उसके ब्रदर ने. और उसके ब्रदर का नाम क्या था? हैरी. सो हैरी कर्ड हर हॉरिबल हिकअप्स, हैरी ने उसके हॉरिबल हिकअप्स को ठीक किया. बाय सरप्राइज्ड हर, उसको सरप्राइज करके उसके हॉरिबल हिकअप्स को ठीक किया था. सो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन इज कंप्लीटेड हियर. So let's go to our next question, B. So all 5 questions we complete. Next, second, choose the correct option.
यहां से आपको क्या करना है, ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है. सो फर्स्ट, रायना एंड हर ब्रदर हैरी, रायना उसके ब्रदर हैरी, ऑलवेज फाउट, हमेशा झगड़ा करते थे, वर वेरी क्लोज, वो एक दूसरे से बहुत क्लोज थे, डिड नॉट टॉक टू ईच अदर, एक दूसरे से बात नहीं करते थे, वर आर्ग्यूमेंट, वो हमेशा बहस करते रहते थे. सो इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होता है, रायना एंड हर ब्रदर हैरी वर वेरी क्लोज. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी. क्वेश्चन नंबर सेकंड, द स्कन आस्क हर टू, स्कन से क्या बोला था उसको, ए ले ऑन द बेड, बेड पर सो जाओ, बी रन इन द फील्ड्स, फील्ड्स में रन यानी दौड़ो, सी स्टैंड ऑन योर हेड, अपने हेड पे खड़ी हो जाओ, या डी होप ऑन द मड, मड के ऊपर होप करो, कूदो, छलांग लगाओ. तो उसने क्या बोला था, द स्कन्स आस्क्ड हर टू stand on her head. So our correct option is option C. Third number, Raina feared she would be known as, Raina डर गई थी. क्यों डर गई थी, she would known as, कि उसे जाना जाएगा, किस नाम से जाना जाएगा, A horrible mouse, B hiccup mouse, C happy mouse, और D अगली माउस. उसने क्या सोचा, उसे क्या जाना जाएगा, उसे जाना जाएगा अ हिकअप माउस. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी. फोर्थ, रायनास हिकअप्स वर कर्ड बाय, जो रायना के हिकअप्स थे वो किससे ठीक किए थे, ए द स्कंक, बी द फ्रॉग, सी हैरी, एंड डी इटसेल्फ, उससे खुद ने थोड़ी करे थे, किससे करे थे, हैरी ने. सो अवर करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी. सो हियर सेकंड क्वेश्चन इज आल्सो कंप्लीटेड. नेक्स्ट, थर्ड, कंप्लीट द सेंटेंसेस. नीचे कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इन्हें हमें क्या करना है, कंप्लीट करना है. फर्स्ट, she had tried drinking water, उसने पानी पीने की कोशिश करी, and holding her, और क्या रोकने की कोशिश करी, किसको होल्ड करा उसने, अपनी ब्रीथ को. सो यहां क्या लिखेंगे हम, ब्रीथ, B R E A T H E, breathe. So she had tried drinking water and holding her breath, but hiccups would not go away. जो hiccups थे वो नहीं जा रहे थे. Next, second, perhaps if you stand on your blank, the hiccups will blank. So ये किसने कहा था, स्कंस ने. तो क्या बोला था, if you stand on your head, अगर तुम अपने हेड पर स्टैंड यानी खड़े हो जाते हो, द हिकअप्स विल फॉल डाउन, जो आपके जो हिकअप्स है वो नीचे आ जाएंगे, मतलब खत्म हो जाएंगे. थर्ड, यू शुड ट्राई, तुम्हें ट्राई करना चाहिए, ब्लैंक ऑन 1 फुट, 1 फुट पे क्या ट्राई करने के लिए बोला था, हॉपिंग. यू शुड ट्राई हॉपिंग, तुम्हें हॉपिंग ट्राई करना चाहिए ऑन 1 फुट. विल, और क्या करना चाहिए, पैटिंग. क्या करना चाहिए, पैटिंग, मतलब हाथ घुमाना, योर टमी. यू शुड ट्राई होपिंग ऑन 1 फुट, विल पैटिंग योर टमी. फोर्थ, द लाइब्रेरियन विल श्योरली टेल मी आई एम ब्लैंक टू बी देयर. सो लाइब्रेरी में हमें क्या रहना चाहिए, क्वाइट रहना चाहिए. सो लिटिल माउस, रायना ने क्या सोचा था, क्या सोच रही थी वो, कि अगर मैं लाइब्रेरी में गई तो जो लाइब्रेरियन है विल श्योरली, जरूर ही, टेल मी, मुझे बोलेगी, क्या बोलेगी, आई एम नॉइजी, मैं बहुत ज्यादा नॉइजी हूं, बहुत ज्यादा मेरी आवाज तेज है, टू बी देयर, वहां रहने के लिए. फिफ्थ,
थैंक यू, यू कर्ड मी ऑफ दोज, किससे कर्ड किया था, क्या ठीक किए थे, हॉरिबल हिकअप्स, क्या ठीक किए थे, हॉरिबल हिकअप्स। तो हम यहां लिखेंगे हॉरिबल हिकअप्स। So third is also completed here. Next, spell it right. So correct spelling सबको fill करनी है, कैसे करनी है, rearrange the words. यहाँ हमको कुछ words दिए गए हैं, इनको हमको क्या करना है, rearrange करना है to form a meaningful word. एक meaningful word बनाना है इनसे. So let's start. First, so which meaningful word we can make? T-T-P-A-G-I-N. So which word we can make? We can form a word painting. So P-A-T-T-I-N-G, painting. Next, double R, H-O-B-E-L-I. Which meaningful word we can make? We can form the word horrible. So H-O-R-R-I-B-L-E, horrible. Next, third, double C-H-U-S-P-I. Which meaningful word we can form for these? We can make the word hiccups. So H-I-C-C-U-P-S, hiccups. Next, double M-S-I-G-W-N-I. Which meaningful word we can form? We can form the word swimming. S-W-I-M-M-I-N-G. It's swimming. Next, fifth, double M-Y-U-T. Which meaningful word? We can form the meaningful word tummy. T-U-double-M-Y, tummy. So all these words we can form, all are meaningful words. Painting, हाथ घुमाना, horrible, भयंकर, hiccups, हिचकियाँ, swimming, तैरना, tummy, our stomach, our peat. So here, completed. Next, vocabulary. Learn these. Here we have some words. You have to learn these words. So let's read. First is hope. The meaning of hope is to move by jumping. Jumping मतलब कूदते हुए, move मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना. On one foot, एक फुट के सहारे जंप करके एक जगह से दूसरी जगह जाना. It's called hope. Next, tummy means stomach, पेट. Next, painting, touching somebody several times with affection. बहुत बार किसी चीज को टच करना. किससे? affection means स्नेह से, मतलब प्यार से किसी चीज को टच करना. Next, miserable, very unhappy. That's called दुखी. Horrible, unpleasant, हिंदी में भयंकर. Curd, made healthy, किसी को भी ठीक करना. It's called curd. Next, let's learn. So what we learn here? We learn about comparison. So comparison means किन्हीं भी दो चीजों की क्या करना? तुलना करना. क्या करना? तुलना करना. तुलना करना क्या होता है? जस्ट लाइक कोई माउस है और एक एलिफेंट है, तो हम इन दोनों का कंपैरिजन कैसे करेंगे? जो माउस होता है वो क्या होता है? स्मॉल होता है. क्या होता है? स्मॉल. और जो एलिफेंट होता है वो क्या होता है? बिग. तो ये क्या हो गया? कंपैरिजन. वन इज स्मॉल एंड वन इज बिग. सो रीड दिस सेंटेंस. अब हम यहाँ कैसे कंपेयर करेंगे? एज सॉफ्ट एज. सॉफ्ट क्या होता है? सिल्क. क्या होती है? सिल्क सॉफ्ट होती है, मतलब सिल्क की तरह क्या? मुलायम. सॉफ्ट मीन्स मुलायम.
as bad as copying. Bad means बुरा, कॉपिंग मतलब नकल करना. जैसे कि नकल करना बुरा होता है, वैसे ही किसी चीज का बुरा होना. तो हम यहाँ पे इसी तरह से कंपेयर करेंगे. Fill in the blanks with the correct words to complete these comparison. So हमें यहाँ पे क्या करना है? करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है यहाँ फिल करने के लिए, करेक्ट कंपैरिजन को फिल करने के लिए. सो फर्स्ट है as loud as. अब loud मीन्स क्या होता है? बहुत तेज. अब कौन होता है बहुत तेज? A lion. A क्या है? lion. B mouse और C bird. So loud कौन होता है? bird loud होती है? no. माउस लाउड होता है? नो. लॉयन लाउड होता है? यस. लॉयन तो बहुत तेज आवाज आती है लॉयन की. सो करेक्ट कौन सा होगा? ए. सो करेक्ट ऑप्शन इज ए. सो एज लाउड एज लायन. बी एज प्राउड. प्राउड मीन्स गर्व करना. एज कौन अपने ऊपर गर्व करता है? ए पिजन. बी पिकॉक और सी आउल. जो ब्यूटीफुल होगा वही अपने ऊपर गर्व करेगा, अपने ऊपर प्राउड करेगा. सो कौन होता है इनमें से ब्यूटीफुल? पिकॉक. सो करेक्ट ऑप्शन इज बी. सो एज प्राउड एज पिकॉक. नेक्स्ट थर्ड एज हार्ड एज. हार्ड मीन्स बहुत कठोर. तो क्या होगा? ए बैल, बी फॉक्स एंड सी रॉक. अब इसमें से कौन बहुत ज्यादा हार्ड है? बैल, फॉक्स और रॉक? यस, रॉक इज वेरी हार्ड. सो आवर करेक्ट ऑप्शन इज सी. सो हियर वी राइट एज हार्ड एज रॉक. रॉक मीन्स क्या होता है? जो चट्टान होती है, पहाड़ होते हैं जो स्टोन से बनते हैं, तो इसलिए वजह से वो क्या होते हैं? बहुत ज्यादा हार्ड होते हैं. नेक्स्ट एज जेंटल एज. जेंटल मीन्स एकदम मासूम, जो अच्छे होते हैं ना, गुड. दैट कॉल्ड जेंटल. एज बियर, लैम और विसल. सो विसल इज नॉट. विसल मीन्स क्या होता है? सीटी. तो सीटी कोई जेंटल नहीं होती, उसमें तो बहुत तेज आवाज आती है. बियर भी जेंटल नहीं होता है. लैम्प क्या होता है? द चाइल्ड ऑफ शिप. जो शिप का, जो भेड़ का बच्चा होता है वो लैम्प, वो बहुत ही अच्छा होता है. सो अगर यहाँ करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? बी. सो एज जेंटल एज लैम्प. फिफ्थ एज ब्रेव एज. ब्रेव कौन होता है? लॉयन, रैट और मंकी. रैट तो डरता है, किससे डरता है? कैट से. मंकी भी डरता है, बट लायन किसी से भी नहीं डरता है. तो लायन क्या होता है? ब्रेव होता है, बहादुर होता है. सो करेक्ट ऑप्शन इज A. So is brave as lion. So here we learn about the comparison. Next, the grammar zone. So what learn in this grammar zone here? So subject, verb, agreement. Subject क्या होता है? Subject means होता है, इसको हिंदी में बोलते हैं हम कर्ता, जो किसी काम को करता है. पर्सन, जो भी पर्सन किसी काम को करता है वो क्या होता है? सब्जेक्ट. और वर्ब क्या होती है? क्रिया. किसी भी काम, कोई भी जो काम होता है, जस्ट लाइक स्लीप, ईट, ड्रिंक, वॉक, टॉक, एवरीथिंग इज वर्ब. सो हम यहाँ पे सब्जेक्ट और वर्ब के एग्रीमेंट के बारे में पढ़ेंगे. सो केयरफुली read these sentences. Here we have some sentences. Let's read. First, Rohan is going to the market. Rohan market गया. कौन मार्केट गया? रोहन. तो यहाँ सब्जेक्ट कौन हो गया? रोहन. The person who work, जो काम करता है, that called subject. So Rohan. Rohan going. It's called verb. And this is called helping verb. So subject, verb and helping verb. Second, Rohan and his friends. रोहन और उसके दोस्त
आर गोइंग टू द मार्केट। रोहन और उसके दोस्त मार्केट गए। सो यहां तो रोहन सिंगुलर था फर्स्ट सेंटेंस में, वन पर्सन ही था तो सिंगुलर। एंड सेकंड में रोहन भी है और उसके फ्रेंड्स भी है। अब हमको नंबर नहीं पता है बट रोहन हो गया और रोहन के बहुत सारे फ्रेंड्स, यहाँ एस लग गया, इसका मतलब बहुत सारे फ्रेंड्स है। तो जहां भी मोर देन वन से ज्यादा होते ही वो क्या हो जाता है, प्लूरल होता है। क्या होता है, प्लूरल। तो अब यहाँ क्या हुआ, सिंगुलर के साथ यहाँ हेल्पिंग वर्ब यूज आई इज, और प्लूरल के साथ हेल्पिंग वर्ब यूज आई आर। सो द सब्जेक्ट ऑफ फर्स्ट सेंटेंस इज, फर्स्ट सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, रोहन। इट इज अ सिंगुलर सब्जेक्ट। ये क्या है, सिंगुलर, मतलब एक ही है, एक वचन। सो वी यूज अ सिंगुलर वर्ब इज। तो हमने यहां क्या करा, इज को यूज करा विद इट, इसके साथ। द सब्जेक्ट ऑफ सेकेंड सेंटेंस, सेकेंड सेंटेंस में क्या सब्जेक्ट है, रोहन एंड हिज फ्रेंड्स, रोहन और उसके दोस्त। इट इज अ प्लूरल ऑब्जेक्ट। ये क्या है, प्लूरल है। सो वी यूज अ प्लूरल वर्ब आर। तो हमने यहां क्या यूज करा, आर, प्लूरल है, विद इट। दिस मैचिंग ऑफ द सब्जेक्ट विद द वर्ब इज कॉल्ड सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। मैच करना, सब्जेक्ट और वर्ब को एक साथ मैच करना इज कॉल्ड सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। नोट, अपना नोट क्या है, सिंगुलर वर्ब्स आर यूज्ड विद, सिंगुलर वर्ब किसके साथ यूज आती है, विद नाउन्स। नाउन्स क्या होते हैं, नेम ऑफ पर्सन, प्लेस, थिंग और प्लेस। दैट कैन नॉट बी काउंटेड, जिनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, जिन नाउन को हम काउंट नहीं कर सकते हैं। एज सच एज मिल्क, मिल्क को काउंट नहीं कर सकते। एयर, हवा को काउंट नहीं कर सकते। वाटर एंड राइस, राइस हो गया, व्हीट हो गया, इनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। तो इन सब के साथ क्या यूज आएगी, सिंगुलर वर्ब यूज आएगी। क्या यूज आएगी, सिंगुलर वर्ब्स। यूजेस, वी यूज सिंगुलर वर्ब विद नंबर ऑफ मनी, मनी के नंबर के साथ, वेट यानी वजन के साथ, और डिस्टेंस, दूरी, इन सब के साथ क्या यूज करते हैं, सिंगुलर वर्ब यूज करते हैं। 30 किलोग्राम्स, अब 30 तो क्या हो गया, यू से दैट कि ये प्लूरल हो गया, बट किलोग्राम क्या है, वेट है। क्या है, वेट को नापने का, वेट को मेजर करता है किलोग्राम्स में। सो 30 किलोग्राम, जहां भी वेट आ जाता है तो हम वहां पे क्या यूज करेंगे, सिंगुलर वर्ब इज यूज करेंगे। नेक्स्ट, वी यूज प्लूरल वर्ब्स विथ आई एंड यू। आई और यू के साथ क्या यूज करेंगे हम, हमेशा प्लूरल वर्ब। सो यू के साथ हम क्या करेंगे, यू आर, और आई के साथ हम हमेशा क्या यूज करेंगे, एम। क्या यूज करेंगे, आई एम। एंड यू के साथ हमेशा आर यूज करेंगे। नेक्स्ट, वी यूज प्लूरल वर्ब्स, हम प्लूरल वर्ब्स यूज करेंगे विद नाउन्स। कौन से नाउन के साथ, दैट आर ऑलवेज प्लूरल, जो हमेशा क्या होगी, प्लूरल। सो यहाँ क्या है, माई क्लोथ्स, क्लोथ्स मीन्स बहुत सारे कपड़े। सो बहुत सारे कपड़ों के साथ हम क्या यूज करेंगे, आर। आर क्या है, एक प्लूरल वर्ब है। सो हमने यहां सीख लिया। नेक्स्ट, कंप्लीट दी सेंटेंसेस, हमको क्या करना है, सेंटेंस को कंप्लीट करना है। टू शो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का यूज करके हमको ये कंप्लीट करना है। सो फर्स्ट क्या है, स्वाति एंड शिवी। स्वाति एंड शिवी क्या हो गए, प्लूरल हो गए, मोर देन वन हो गया। तो स्वाति एंड शिवी ब्लैंक लर्निंग गुजराती, गुजराती लर्न मतलब सीख रहे हैं। सो इज आएगा या आर आएगा, इस क्या है, सिंगुलर है, और आर क्या है, प्लूरल है। तो यहाँ सब्जेक्ट क्या, प्लूरल है। सो प्लूरल के साथ हम क्या यूज करते हैं, आर। वेरी गुड। सो स्वाति एंड शिवी आर लर्निंग गुजराती। सेकेंड, मोहन, मोहन क्या है, सिंगुलर है, एक अकेला ही मोहन है। सो मोहन ब्लैंक गोइंग फॉर वेकेशन, मोहन कहाँ जा रहा है, वेकेशन पे जा रहा है। सो इज या आर क्या यूज करेंगे हम यहाँ पे,
इज और आर। मोहन क्या है? सिंगुलर है, सो सिंगुलर के साथ हम क्या यूज करते हैं? इज। क्या यूज करते हैं? इज। सो मोहन इज गोइंग फॉर वेकेशन। नेक्स्ट थर्ड, ही क्या है? थर्ड पर्सन सिंगुलर, थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है। सो ही ब्लैंक बैक फ्रॉम स्कूल बाय 1 o'clock, वो 1 बजे स्कूल से वापस आ जाएगा। सो अब यहाँ क्या है? कम और कम्स। सो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ हम वर्ब के पीछे क्या लगाते हैं? एस या es लगाते हैं। दिस इज अ रूल ऑफ थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट। सो हम यहाँ क्या यूज करेंगे? कौन सी वर्ब यूज करेंगे? कम्स। ही कम्स बैक फ्रॉम स्कूल बाय 1 o'clock. Fourth, I blank your books. So here has and have. So I, we, you and they. इन सब सब्जेक्ट के साथ हम क्या यूज करेंगे? हैव। और इसके अनदर जो भी सब्जेक्ट है उसके साथ हम हैज यूज करते हैं। तो यहां क्या है? आई। सो आई हैव योर बुक्स। हमने अभी क्या यूज करा? हैव। नेक्स्ट फिफ्थ, वाटर ब्लैंक प्रीसियस, सो डोंट वेस्ट इट। सो वाटर क्या है? काउंटलेस है। सो हमने ऊपर देखा था एक रूल, ये देखो यहाँ पे वाटर काउंटलेस के साथ हम क्या, जिसे हम काउंट नहीं कर सकते हैं उनके साथ हम क्या यूज करते हैं? सिंगुलर वर्ब। तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे? सिंगुलर। सो वाटर इज प्रीसियस, सो डोंट वेस्ट इट। हम वाटर बहुत ज्यादा प्रीसियस है, इसे हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। सो हमने यहाँ पे सब्जेक्ट एंड वर्ब एग्रीमेंट के बारे में सीखा। नेक्स्ट, hiccups have definitely been experienced by a person in her lifetime. आपने अपनी लाइफ टाइम में कभी तो आपको भी हिकअप्स आए होंगे। हिकअप मतलब हिचकी आती है, ये तो नॉर्मल सी चीज है। शेयर अमंग योर सेल्फ द मोस्ट वियर्ड हिकअप एक्सपीरियंस यू हैव एवर हैड। आपको जो भी हिकअप्स का बहुत वियर्ड मतलब बहुत अजीब सा कोई एक्सपीरियंस हो तो उसके बारे में आपको क्या करना है? यहाँ पे लिखना है। Write a small note on the most weird experience according to you. According to you, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका वियर्ड एक्सपीरियंस है उसके ऊपर आपको एक नोट यहाँ पे लिखना है। So with this our chapter is completed here. So what we learn in this chapter? We learn about a little mouse and her brother Harry, and we learn about the comparison and subject and verb agreement. Now you have to fill your worksheet with help of this video. Thank you.